चला लाइट यहाँ से चलता है, ये एक सिस्टम में चलेगा। यहाँ से अगर हम चलाएंगे ना, यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन 2000 RPM पे चल सकते हैं हमारे मोटर, ठीक है। अब यहाँ से हमें सिलेक्ट करके चलाएगा तो सिर्फ 1500 RPM पे चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे मेरे जैसे ये है कि हमारी यूएसबी का टॉप हो गया, ठीक है, यूएसबी कैलिब्रेशन हो रही है, वोल्टेज कैलिब्रेशन हो रही है, अपना ये फिक्स हुई कैलिब्रेशन हो रही है यहाँ पे, ठीक है।